मैं यहाँ आपको ये बॉक्स देने के लिए आया हूँ। अगर मम्मी ने इसे देख लिया तो आपको बहुत डांटेंगी। अच्छा ऐसा क्या? क्या पापा ने भेजा है? उन्होंने आपसे कहा है कि देख कर आओ मैं ठीक हूँ या नहीं। आप जाकर उनसे कह दीजिए। उनके कांटेक्ट करने या ना करने से मुझे फर्क नहीं पड़ता। वो मेरे लिए इस दुनिया में है ही नहीं, इसीलिए उनसे कुछ नहीं चाहिए। ये सारी चीजें मिस्टर सॉन्ग की उनकी हैं। फिर मैं अगले बर्थडे पर मुझे अफसोस है वो इस दुनिया में नहीं रहे। ये सब वो आपके नाम छोड़कर गए हैं सॉन्ग गायों। बढ़िया बढ़िया सा गिफ्ट ला कर दूंगा। प्रॉमिस करता हूँ।